गुरुर साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। आदरणीय हमारे देपालपुर विधानसभा क्षेत्र के विकास पुरुष कहे जाने वाले, आप एक मिनट आपकी शान में ये मैं राष्ट्रीय गीत पेश कर रहा हूँ। 2 लाइन आप सुनेंगे, अच्छा लगेगा, हमारा मनोबल बढ़ेगा सर। इस देपालपुर तहसील को जो आपने विकसित किया है, एक विकास की बेला आपने यहाँ प्रारंभ की है सर। हम चाहते हैं कि आप जैसा विधायक यहाँ आता रहे और गौतमपुरा और देपालपुर क्षेत्र को उन्नति की ओर ले जाए। जहाँ डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। जहाँ सत्य अहिंसा और धर्म का, सत्य अहिंसा और धर्म का पग पग लगता डेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। जय भारती जय भारती जय भारती जय भारती। जितने भी पधारे हुए अतिथि हैं, मैं आपको इनकी प्रशंसा में 2 शब्द सुना रहा हूँ कि इन्हीं व्यक्ति के काम में ही आ जाते हैं। चाहे कोई भी फोन लगाए, इनका फोन हमेशा चालू रहता है और यही विशेषता है कि जनता ने इनको हृदय से चुना है। आप मेरा भी ध्यान रखिएगा, अनिल गंधर्व में आपसे हर जगह मुखातिब होता रहता हूँ। भैया किशोरिया जी मेरे मित्र हैं, क्लासमेट हैं, परिचय आपको देते रहेंगे। ये धरती है जहाँ ऋषि मुनि जपते हरि नाम की माला, हरि ओम हरि ओम हरि ओम हरि ओम। ये धरती है जहाँ ऋषि मुनि जपते हरि नाम की माला, हर बालक एक मोहन है, राधा एक माला, राधा एक माला। सूरज सबसे पहले आकर, सूरज सबसे पहले आकर डाले अपना डेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। जय भारती जय भारती जय भारती जय भारती। गंगा यमुना कृष्णा और कावेरी बहती जाए, हरि ओम हरि ओम हरि ओम हरि ओम। गंगा यमुना कृष्णा और कावेरी बहती जाए, जहाँ उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम अमृत है पिलवाए, अमृत है पिलवाए। कहीं ये जल फल और फूल उगाए, ये जल फल और फूल उगाए, केसर कहीं बिखेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। डाल डाल पर सोने की याद करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। सत्य अहिंसा और धर्म का, सत्य अहिंसा और धर्म पग पग लगता डेरा, वो भारत देश है मेरा।
देश है मेरा। हेलो हाँ, हमारे बमोरा वाले इंदरलाल जी दफोरी साहब की ओर से 101